Record properties device code. Enter. नमस्कार दोस्तों, The open file is unzip. मेरा नाम है रवि और आप लोग देख रहे हैं आवर वर्ल्ड। जी हाँ दोस्तों, आज हम अपनी तीसरी ट्यूटोरियल की श्रृंखला में आपसे मिलने आए हैं। उम्मीद है आपको हमारा चैनल अवश्य ही पसंद आ रहा होगा। किसी प्रकार का संशय तथा दुविधा होने पर आप हमें सीधा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ही बताएं। हमारा कार्य आपके साक्षरता तथा ज्ञान के कोश में वृद्धि करना है। आप किसी प्रकार से मिसगाइड ना हो, आपके ऊपर ही डिपेंड करता है कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें या ना करें। आगे बढ़ें तथा प्रोसीड करें, सब्सक्राइब करें और हमारे इस चैनल में घंटी जैसे बेल वाले आकार को अवश्य दबाएं। नेत्रहीन व्यक्ति चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद शो नोटिफिकेशन वाले बेल ऑप्शन को क्लिक करें ताकि आने वाली सभी वीडियोस तथा ट्यूटोरियल और लाइव क्लासेस की जानकारी आपको समय रहते ही आपके वैलिड ईमेल आईडी पर प्राप्त हो सके। तो जी हाँ दोस्तों, अधिक समय न लेते हुए आज हम आपको तीसरे ट्यूटोरियल की ओर ले चलते हैं, जो कि टाइपिंग मेथड की तरफ से है, जिसे कि राजू जी ने बनाया है। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आपको अवश्य ही यह ट्यूटोरियल पसंद आएगा। तो चलिए दोस्तों, राजू जी की तरफ चलते हैं। वीडियो पसंद आने पर शेयर, कमेंट, लाइक आदि इत्यादि करना ना भूलें दोस्तों। आपसे हमें काफ़ी उम्मीदें हैं। तो जी हाँ दोस्तों, चलिए अब बढ़ते हैं हम अपने ट्यूटोरियल की ओर। तो लेता हूँ मैं आपसे अलविदा और अभी मिलिए आप राजू जी से। धन्यवाद दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, हम आपको बता दें यह ट्यूटोरियल 4:42 पे बनाया जा रहा है और दिनांक 1 जून को। धन्यवाद दोस्तों। आइए राजू जी। नमस्कार। इसकी पिछली रिकॉर्डिंग में आपने सिस्टम कैसे ऑन करना है उसके बारे में जाना। अब मैं आपको कीबोर्ड के बारे में बता रहा हूँ। कीबोर्ड कितने प्रकार के होते हैं? कीबोर्ड 2 प्रकार के होते हैं। नंबर 1 कस्टम, नंबर 2 स्टैंडर्ड कीबोर्ड। कस्टम कीबोर्ड में आपकी कोई की गिनती नहीं होती। उसमें की कम भी हो सकते हैं और उसमें की ज़्यादा भी हो सकती है। आजकल कस्टम कीबोर्ड में मल्टीमीडिया इंक्लूड हो चुका है। सबसे अच्छा कीबोर्ड है हमारा स्टैंडर्ड कीबोर्ड। स्टैंडर्ड कीबोर्ड में टोटल 104 की होती है और इस कीबोर्ड में 4 पार्ट होते हैं। नंबर 1 टाइपराइटर की, नंबर 2 फंक्शन की, नंबर 3 इंटरमीडिएट की, नंबर 4 न्यूमेरिकल की। टाइपराइटर के शब्द से ही आप समझ गए होंगे कि यह की टाइपिंग करने के प्रयोजन से बनाई गई है। फंक्शन की से आप किसी भी फंक्शन को बंद या शुरू कर सकते हैं। हालांकि फंक्शन की कॉम्बिनेशन की के साथ ज़्यादा यूज होती है। रेयर चांसेस में ही यह अलग से यूज होती है। फंक्शन का मतलब क्या है? फंक्शन का मतलब प्रोग्राम है। उससे कोई भी कार्य किया जा सकता है। F1 से F12 में जो F है उसका मतलब क्या है? F का मतलब फंक्शन है, क्योंकि F फंक्शन का पहला लेटर है। इसके बाद इंटरमीडिएट की का
हमारे कंप्यूटर में क्या रोल है। इंटरमीडिएट की कर्सर बेस्ड की है। इसमें आप कर्सर को मूव या किसी लेटर को या किसी वर्ड को डिलीट भी कर सकते हैं। थर्ड इंटरमीडिएट की था। अब फोर्थ न्यूमेरिकल की। न्यूमेरिकल की हम दो सिचुएशन से यूज करते हैं। यदि नंबर पैड ऑफ है तो टोटली बेस्ड ऑन इंटरमीडिएट की, जो कि कर्सर की है। इसमें दो कर्सर होते हैं, दो की अलग है और दो कर्सर होते हैं। एक पीसी कर्सर जिस पर हम नॉर्मली काम करते हैं, नॉर्मली वर्क करते हैं। दूसरा कोई मैसेज आपको पीसी कर्सर में पढ़कर नहीं सुना रहा है तो इसी पैड में से हम जॉर्ज कर्सर का प्रयोग करते हैं, उसको पढ़ने की कोशिश करते हैं। यह नंबर पैड ऑफ करने पर ही आपको मिलेगा। नंबर पैड ऑन करने के बाद यह कि कैलकुलेशन के काम आती है, जैसे मल्टीप्लाइड, डिवाइड, प्लस माइनस, मतलब कैलकुलेशन के काम आता है। यह कि फोन के आकार का होता है, मतलब जैसे आपके फोन की पैड में बटन होते हैं उसी के आकार का इसमें नंबर दिया गया है। इसमें थोड़ा सा अंतर है। आपके फोन में 0 का जो बटन होता है वह 1 के नीचे होता है, पर इसमें आप 1 के नीचे पाएंगे। इसमें एक की फोन के कीपैड से एक्स्ट्रा होती है, वह पीरियड की होती है, जिसको हम पॉइंट के रूप में भी यूज करते हैं। यह था आपका कीबोर्ड में संक्षिप्त जानकारी। कीबोर्ड में कौन सी की कहाँ है, ये आपको एक फाइल दी गई है और या फिर आपको एक फाइल दी जाएगी। अब चलते हैं टाइपिंग मेथड की ओर। टाइपिंग मेथड में सबसे पहले आप इन शर्तों का ध्यान रखें। जब भी आप टाइपिंग कर रहे हैं, आपका जो हैंड है किसी से टच ना हो, सिर्फ कीबोर्ड पे आपकी उंगली सेट होनी चाहिए। जैसे नीचे से तीसरी लाइन देंगे, कंट्रोल शिफ्ट कैप्स लॉक। कैप्स लॉक के राइट में एक की है ए पर आप उंगली रखेंगे, एस पर रखेंगे, डी पर रखेंगे और एफ पर रखेंगे। लेफ्ट हैंड की जो लिटिल फिंगर है वह ए पर होगी। सेकंड लिटिल फिंगर से उंगली एस, उससे डी, उससे उंगली एफ पर होगी। जो आपका राइट हैंड है, एक की लाइन में एफ के बाद 2 की छोड़कर जे के एल सेमीकोलन पे उंगली रखेंगे। आप का जो टाइपिंग मेथड है आप कैसे प्रेस करेंगे, आपका हैंड ऊपर रहना चाहिए, किसी से टच नहीं होना चाहिए। ASTFG स्पेस सेमीकोलन LKJH स्पेस। स्पेस के लिए आप स्वतंत्र हैं, या तो आप लेफ्ट हैंड की उंगलियों के बाद लेफ्ट थंब का यूज करें, या फिर राइट उंगलियों के बाद राइट थंब का यूज करें। मेरे हिसाब में आप राइट थंब का यूज करें। इसके बाद हम
जब इसकी स्पीड बढ़ जाएगी तो आप एक उंगली क्यू पर ले जाएं, फिर वापस प्रेस कर ले आएं, पर ए नहीं दबना चाहिए। एस की उंगली डब्ल्यू पर ले जाएं, वापस एस पर ले आएं, प्रेस करने के बाद डी की उंगली ई पर ले जाएं, ई को प्रेस करके वापस ले आएं, एफ की उंगली आर और टी को प्रेस करने के बाद फिर एफ पर आ जाएगी, फिर स्पेस, फिर सेमीकोलन की उंगली टी पर ले जाएं, प्रेस करके वापस ले आएं, एल की उंगली ओ पर ले जाएं, प्रेस करके वापस ले आएं, के की उंगली आई पर ले जाएं, प्रेस करके वापस ले आएं, जे की उंगली यू और वाई को प्रेस करके वापस जे पर आ जाएगी। इसके बाद स्पीड इक्वल हो जाएगी, तब आप नीचे की का प्रयास करें। पहले ASDF की अच्छे से स्पीड करें, फिर QWER की अच्छे से प्रैक्टिस करें। उसके बाद एक की उंगली Z पर ले जाएं, फिर प्रेस करके वापस A पर ले आएं, S की उंगली X को प्रेस करने के बाद वापस S पर ले जाएं, D की उंगली वापस C को प्रेस करने के बाद जाएगी D पर, F की उंगली V और B को प्रेस करने के बाद वापस F पर चली जाएगी, फिर स्पेस प्रेस करें। ऐसे ही राइट लिटिल फिंगर जो सेमीकोलन की उंगली वह स्लैश पर आएगी, प्रेस करने के बाद वापस जाएगी सेमीकोलन पे। एल की उंगली डॉट पर आएगी या पीरियड पे आएगी या फुल स्टॉप पे आएगी, तीनों एक ही चीज़ है, डॉट पीरियड फुल स्टॉप को प्रेस करने के बाद वापस एल पर चली जाएगी। के की उंगली कॉमा पे आ जाएगी, प्रेस करने के बाद वापस के पर चली जाएगी। जे की उंगली एम और एन को प्रेस करने के बाद वापस जे पर चली जाएगी, फिर स्पेस प्रेस करें। जब इन तीनों की स्पीड एक समान हो जाए, जैसे ASDF G स्पेस सेमीकोलन LKJH स्पेस QWERT स्पेस POIUY स्पेस ZXCVP स्पेस स्लैश पीरियड कॉमा एन स्पेस, जब इन तीनों की स्पीड एक समान हो जाए तब आप ए वाली उंगली 1 पर ले जाएं, एस वाली उंगली 2 पर ले जाएं। ये याद रखें कि बाकी उंगलियां होम पे ही रहनी चाहिए। यदि आप ऐसा कर लेते हैं तो आप अपने में बहुत अच्छे हैं, नहीं तो आप इसके लिए स्वतंत्र भी हैं। आप पूरा हैंड भी वहाँ पर ले जाके रख सकते हैं, 1 2 3 4 5 स्पेस 09876 स्पेस। जैसे कि आपने देखा होगा जे और एफ पर डॉट होता है, यह डॉट लाइन की पहचान के लिए बनाया गया है। इसी संदर्भ में एक चीज की ओर आकर्षित करना चाहता हूँ, एक विषय की ओर आकर्षित करना चाहता हूँ, वह है कैपिटल टाइप करने के तरीका। कैपिटल टाइप करने का तरीका, इसके लिए आप जब भी आप लेटर की लेफ्ट हैंड से दबा रहे हो तो आप
राइट शिफ्ट का यूज़ करें, बाकी उंगली होम पर ही होनी चाहिए। राइट शिफ्ट के यूज़ के लिए आप लिटिल फिंगर को ले जा सकते हैं, ले जाएं। राइट हैंड की के लिए लेफ्ट शिफ्ट का यूज़ करें। लेफ्ट शिफ्ट पर लिटिल फिंगर ले जाएं, बाकी उंगली होम पर ही रहें। लेफ्ट शिफ्ट दबा के फिर राइट हैंड से वह की प्रेस करें जो आपको कैपिटल चाहिए। यदि आपको पूरा वर्ड कैपिटल लिखना है तो आप कैप्स लॉक ऑन का भी प्रयोग कर सकते हैं। जब आपका वर्ड पूरा हो जाए तो कैप्स लॉक ऑफ कर देंगे। अंत में टाइपिंग की प्रैक्टिस करते समय आप बैक स्पेस का प्रयोग ना करें, क्योंकि इससे ध्यान पूरा मिटाने पर लगा रहेगा और आपकी स्पीड नहीं बन पाएगी। आपको लगेगा कि हाँ बिल्कुल मैंने सही लिखा है, लेकिन आपकी स्पीड नहीं बन पाएगी। आपका ध्यान मिटाने में ही लगा रहेगा। इसके बाद आप जब भी आप वर्ड में या नोटपैड में या वर्डपैड में राइटिंग करेंगे या कोई डिक्टेशन देगा, तब आप कंट्रोल के साथ बैक स्पेस की करें, यानी पूरा वर्ड डिलीट करें, फिर स्पेस करें, फिर वो वर्ड लिखें। इससे आपका वर्ड में जो स्पेस आएगा वो डबल तो हो सकता है, लेकिन बगैर स्पेस के वर्ड नहीं हो, ऐसा नहीं हो सकता। यह ऐसा इसलिए करना पड़ता है कि यदि आप एक कैरेक्टर मिटाते हैं, जितनी देर में आप एक कैरेक्टर मिटाएंगे उतनी देर में आप दूसरा वर्ड लिख देंगे। इसलिए आप कंट्रोल बैक स्पेस से पूरा वर्ड मिटा के फिर स्पेस करें, फिर उस वर्ड को लिखें जो आपने मिटाया है। डिक्टेशन लिखते समय आप स्क्रीन रीडर का यूज ना करें, क्योंकि सुनने में भी आपका ध्यान लगा रहेगा, प्लस आपकी जो स्पीड है वो स्लो हो जाएगी। लिखते समय आपका स्क्रीन रीडर जो काम करता है वो स्लो हो जाता है, इसलिए आपकी स्पीड स्लो हो जाएगी। अब इतनी देर में 2 टाइप करेंगे, वो एक लेटर बोलेगा, आपका ध्यान सुनने में ही लग जाएगा। इसलिए आप स्क्रीन रीडर को ऑफ करके लिखें। यह था कीबोर्ड और टाइपिंग मेथड। यह कीबोर्ड आपको समझ में आया होगा, टाइपिंग मेथड आपको समझ में आई होगी, आपकी टाइपिंग अच्छी हो, ऐसी मेरी आशा है। धन्यवाद।